आउट आउट। चल तू चला। रोटमान क्या कर रो, दो ने का काट रो, एक कटे हो। दोनों कट गई, दो जगह ही है। और देख अब तेरी बारी है। इन ईंटन ने कौन घेर गो, हमारी समझ में ना आ रही। अरे सुनना रही का रे, तम सुने ना तमें। कहा चाचा अब आ रही हर बात यूं तो तेन मेरे कंठ हुआ है मेरी बात। कंटू तो आ रहे तमें, ईंट ना दिख रही है, ईंट फैली पड़ी है, कौन से फैलाई है। मेहनत फैलाई ना चाचा, बता तो इन्हें पूछ लेनी। हम तो यहीं खेल रहे सो बैठे, रात का आंधी में तो डिग गई। अच्छा आंधी में ईंट गिरती होंगी, ऐसे बेवकूफ बना रहा हुआ। तुमने फैलाई कैसे ने। तो चाचा है सके कई चौपेन गिर रहे हैं ये। हाँ चाचा, रात के जब मैं सो रहा हूँ ना तो आवाज़ सी आ रही। जब मैं उठ के आया, भैंसिन धो रहे थे और हमारी जो वो है ना पड़िया, वो बिद गई, वो खूट के भाग गई उनके डर के मारे। जब मैं आया उनने मुँह तेज लगा, उनने ही ये ईंट गिरी पक्का। फिर जो जब तो रात पतो पर गई तो तेन चौपो भगाया क्यों ना भाई, है भाई। तो चाचा वैरान चौपे का तो मार दे मुँह। मार दे तो वैरान चौपो मार दे तो। चलो अभी ईंट ने धरो इन्हें कारे चल। चाचा सुने ना एक अल्लाह की इनके ढोरी लगी हो रही है। चाचा गर्मी पड़ रही है देख। गर्मी पड़ रही है, इनमें ना पड़ रही गर्मी, इन कंटून तो खेल रहे तुम। मजा आ रहा हो चाचा खेलने में। उनमें ना आवे, उनमें गर्मी लगेगी। चलो तो यानी कुछ खाने के लिए आऊंगा बढ़िया चीज। चाचा बढ़िया चीज लाओगे तो बाजार थे ना। बढ़िया बारी लाऊंगा एकदम मस्त। सही बोल रहे हो चाचा। आवाज लाऊं यार खाने के, इतने ये मोह ईंट धरी पानी चाहिए पर। हाँ हम इन ईंटन ने दम में धर देंगे, पर खाने की कहिए तो खाने का आना। बढ़िया चीज लाऊंगा, जल्दी धरे पहियो। चाचा हम खेल लगे रहे देंगे, पर हमें खाने के चाहिए ना चाहिए कछु। तो खाने के कहते रहो ले आऊंगा जल्दी, पर धर दीजिए जरूर। चाचा तुम भी जल्दी लाइयो। कर दे गौरव, घेर का रहे हो ने। कोई बात ना, वैसे रिपीट की इतनी जमा रहो, इतनी घेर रहो लम्बो दे। यही ईंटें धर। ए हार गए यार। अब चाचा ला रहे होगो। चाचा ला रहे हो खाने का पतो। चाचा मुँह पतो का लाभो, का लाभो चे तो जबेली लाभो और चने बरगद लाभो। हे जबेली ना रे, जलेबी दी है। जबेली जो रस्ते भरी रही मीठी मीठी। हाँ जलेबी के बातें। चे फिर एक सामान तो जरूर लाभो, जलेबी ते भी उरे जो मोटी मोटी अमरावती रहे जो। ए पागल, इमरती। हाँ इमरती वम रस रहे है, बहुत ज्यादा भरे रहे वम, और मोड़े देख के ना लड्डू फूट जा करते। अब चाचा बस लिया कच तो चाचा कलाकंद मिलावागा। मैंने करो एक एक दोना तो ले लेंगे हम, पीछे धर लेंगे, पीछे खाएंगे सांझ के फिर। और एक दोना दे के चाचा और जट हम चले जाएंगे घर, ठीक है। और सुन चुप देसी ने पेप्सी और मंगा लेंगे, चने चाचा पे तो पैसा ले लेंगे पेप्सी के। नमकीन चाचा ले कहाँ गए हो, इतनी लेट है वो। मेरे कते पेट में ना कते घनो सामान लेकर आ रहा हूँ, नाच सो फूल रो कते। मैं तुम तो ज्यादा खाऊंगा, मैं तुम तो छोटा हूँ पहली बता रहा हूँ। एक ईट के मारे ना तेरे भोबरे में 10 टाँके आई। ज्यादा खाओगे ज्यादा खाओगे, हमें भूख नहीं लग रही जब ते ईट अंदर। ड्रामा ने क्यों कर, नेक भी रोमन लगाए देख। अब यार काम हमने करियो सब, तू क्या खाओगे हो, मैंने ना करियो। बराबर बराबर खाएंगे और तोल के खाएंगे। ज्यादा एक्टिंग कर रहे हो तू, हम अपने बटके काट देंगे तो। चाचा लाभ जो आगो चाचा डब्बा बनाएगा तू, डब्बा बना रबड़ी ओ बेटे।
वहीं दे रहा हूँ, चलो वहीं चलो। चाचा काला रबड़ी लाया नहीं। हाँ रबड़ी लाया हूँ। चाचा चाचा रुक जा चाचा। चाचा बैठ जा। अरे ले जा गिलास मुंह दे दे। ले बैठ जा। रसमलाई लाया चाचा, वो पता है ना चाचा। है तो खोलन तो दे परे को लियारिन की तरह। चल चाचा तू ही दे दे। नहीं तू ही दे दे। कहा है इसका देख रहे हो? कहा लिया है तू हमारे खाने? कितनी बढ़िया चीज तो लाया हूँ खाने के। घर को सामान है बहुत बढ़िया, सतुआ लाया हूँ घोर के, नुकसान ना करे, गर्मी में बहुत बढ़िया रहे। तो तू तो नहीं करो बढ़िया चीज लाऊं। तो बढ़िया ही तो है यू यार, बढ़िया चीज कोई है? एफसी पेप्सी तो बढ़िया है। मैं जा रहा हूँ, तुम खा लो। अरे कहाँ खाओगे तू? मैं जा रहा हूँ, तुम खा लो। चाचा ईंट बहुत ज्यादा है, मैं तू खाली सतुआ ही लाया हूँ। फिर घर के काम में भी तुम्हें बर्फी चाहिए का? कहीं और की ईंट है? हम न जान दे तू बरगद और जबेली और ऊ अमरावती ला बगो। तू एक हल्ला पी के तो देख एक गिलास, बरगदन ने भूल जाओ। तू ही ले पहले। हे रुक जा कार, तू ले पहले ले। मीठा भी गिर के चार दाले ला, चीनी के कतई हे गल्ले मीठा पर में 4 दाने लाए हूं, 4 ठीक हो भाई। अब मैं भी पी लूं एक गिलास। चाचा मुंह भी दे, एक गिलास भूख लग रही है जो। सवाल तो तू कह रहो, इतने ज्यादा ईंट गिरी पे। सवाल तो तू यूं कह रहो बढ़िया चीज ना आयु। तो फिर भूख मत खा भाई, जो भी कहे। पागल यू घर की चीज रे, बढ़िया रे सतुआ गर्मी में। कहीं बढ़िया ना वाते बरगद ते ही। बरगद नुकसान करे बेटा। समोसे ते स्वाद ना तो समोसे नहीं खावे को। यू फायदा कर है। कितनी बढ़िया चीज है यू। तो हम आलू गेल तो आलू रहे समोसे में। है पागल है सतुआ में आलू। ए मैं भी लाऊंगा। ले कितनी बढ़िया चीज है यू। सतुआ में गिर जा आलू। आलू करा तो ना बने, आलू को भी ना गिरे। अरे फिर पागल लगे तू, धीरू इतना मत बने। सब सौदा में आलू गिर जाओ मुँह बढ़िया। तो यहाँ में ना गिरे सतुआ में। फूफा क्यों खाए करे खूनन में तू।